दोस्तों नमस्कार, मैं पवन चौहान मोहन मिश्रा बिजनेस कोच यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हमारे सम्मानीय ग्राहक श्री पंचराम ध्रुव जी और उनके भैया श्री मनोज ध्रुव जी आज हमसे कंक्रीट मिक्सर लिफ्ट मशीन लेके जा रहे हैं। तो दोस्तों आइए जानते हैं आखिर ऐसा वो कौन सा कारण था जिसकी वजह से पूरे भारत की मशीनों को छोड़कर उन्होंने मोहन मिश्रा मल्टी ट्रेड प्राइवेट लिमिटेड से कंक्रीट मिक्सर लिफ्ट मशीन लेने का निर्णय लिया। सर नमस्कार। नमस्कार। आपका शुभ नाम क्या लिखते हैं? पंचराम ध्रुव। सर जी आपका भी बहुत बहुत स्वागत। आपका शुभ नाम क्या लिखते हैं सर? मनोज ध्रुव सर लिखते हैं। चलिए बहुत बढ़िया, आप दोनों को बहुत बहुत बधाई हो सर। सर मैं आपसे जानना चाहूंगा आपको कहां से पता चला कि मोहन मिश्रा मल्टी ट्रेड प्राइवेट लिमिटेड में कंक्रीट मिक्सर मशीन बनती है और यहाँ पे मिलती है? हम लोग 4 साल पहले एक मशीन लेके गए थे और पहले और अभी में बहुत बदलाव आया है। पार्ट्स मोटा मोटा लगा है, हर चीज में फर्क है। पहले से हेवी बन रहा है मशीन। अच्छा, आप 4 साल पहले लेके जा चुके हैं हमसे? जी। हमारे यहाँ से ही लिए थे आप? जी। चलिए बहुत बहुत बधाई हो सर। कुछ बदलाव आपको लगा? पूरा चेंजेस, हर पार्ट में हेवी है। आपसे भी जानना चाहेंगे क्योंकि आप इनके भैया हैं, हमेशा साथ में ही रहते हैं, काम भी साथ में ही करते हैं, तो हमारे मशीन में आपको क्या अच्छा लगा सर? अच्छा है तो अच्छा लगेगा। हर ये एंगल है जी, ये पहले से हेवी है। हाँ ये है हैंडल, हाँ। ये भी पहले से हेवी है। जी, मतलब हर एक पार्ट में थोड़ा थोड़ा फर्क बदलाव आया है। जी। आप कुछ अपनी मशीन में स्पेशल करवा के लेके जा रहे हैं, आप बताना चाहेंगे हमारे दर्शकगण को? जी, डबल ब्रेक लगवा कर ले जा रहा हूँ यहाँ से। ये यहाँ पर लगाइए डबल ब्रेक। अच्छा, पहले मैं सिंगल लगा था, अब मैं डबल ब्रेक लगा के जा रहा हूँ अपने सुविधा के लिए। सर हमारे कुछ दर्शकगण हैं जो YouTube में आपको देख रहे हैं, हमें भी देख रहे हैं, तो आप उनको क्या सलाह देना चाहेंगे? आज मार्केट में बहुत सारे ऐसे हमारे साथी हैं जो कहीं ना कहीं कंक्रीट मिक्सर लिफ्ट मशीन लेने का डिसीजन ले रहे हैं या लेना चाहते हैं, तो आप उनको कुछ सलाह देना चाहेंगे? भाई को अगर कोई पूछेगा तो बताएंगे कि कहाँ से लाए हो, तो बताएंगे भैया मोहन मिश्रा यहाँ से है। अगर वो लेना चाहता है वो यहीं से आता है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद सर, आप दोनों को बहुत बहुत बधाई कंक्रीट मिक्सर मशीन लेने के लिए। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए, थैंक यू। बहुत जल्द आपसे हम दोबारा मुलाकात करेंगे एक नए ग्राहक के विश्वास के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।